आज जो भी होगा दिल्ली में बस ले ही लूंगा, दिमाग खराब हो गया मेरा। तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। भैया चलिए गाड़ी लेने जाना है, बस खरीदना है हमको। गाड़ी हाँ बस लेना है, बहुत दिक्कत होता है आने जाने का। चला के हम लाएंगे। ठीक है भैया, चले। हाँ चलिए। A few moments later. ये दुख का खत्म नहीं होता बे।